नवरात्रि यानी कि नवरात्रे जो पूरी तरह माँ दुर्गा की भक्ति और साधना में समर्पित होती है। कहा जाता है कि माँ दुर्गा ने इन 2 दिनों में महिषासुर जैसे राक्षस का वध किया था, धर्म और न्याय की रक्षा की। इसीलिए नवरात्रि शक्ति और उपासना का प्रतीक। हर दिन माँ के एक अलग रूप की पूजा की जाती है, शैलपुत्री से लेकर सिद्धिदात्री तक, और हर रूप हमें जीवन का एक विशेष संदेश देता है, साहस, करुणा, शांति, समर्पण और शक्ति का। नवरात्रि केवल व्रत और उपासना का पर्व नहीं, बल्कि आत्मशुद्धि और सकारात्मक ऊर्जा से जुड़ने का अवसर है। इस नवरात्रि हम सब मिलकर माँ से शक्ति, शांति और समृद्धि की प्रार्थना करते हैं। जय माता दी।